जैसा कि बारिश का सीजन चालू हो चुका है और मुझे अपने खेत में बोने के लिए बाजरे के बीज लाने थे, इसीलिए मैं सुबह सुबह ही नहाकर तैयार हो जाता हूँ और अपने पापा जी के साथ बाजार की ओर रवाना हो जाता हूँ। बाजार आकर हम लोग सीधा ही बीज वाली दुकान पर आ जाते हैं और पूरे 15,000 के बाजरे के बीज की थैलियाँ ले लेते हैं। ये सारा सामान लेकर हम लोग सीधा घर की ओर रवाना हो जाते हैं। घर आकर मैं ये सारा सामान जैसे ही सेपरेट जगह पर रखता हूँ तो मम्मी जी बोलती है कि अपने खेत में जो पानी की टंकी है वो बहुत ही ज्यादा गंदी हो चुकी है और आज ही उसको साफ करना है। इसीलिए मैं अपना सारा काम छोड़कर टंकी को साफ करने के काम में लग जाता हूँ। इस वाले पानी में से इतनी काई निकलती है कि मेरा तो दिमाग ही खराब हो जाता है। इसको देखकर ऐसा लग रहा है कि इस वाली टंकी को सदियों से साफ नहीं किया। जैसे तैसे मैं काई को साफ करके टंकी के वायल में से सारा पानी निकाल देता हूँ। पानी की टंकी को साफ करके मैं उसको हाथों हाथ भर भी देता हूँ, लेकिन उसी समय मूसलाधार बारिश चालू हो जाती है। अब इतनी अच्छी बारिश में नहाना तो बनता ही है, इसीलिए मैं नहाने के लिए छत पर चला जाता हूँ। अब मैंने अपना एक गेमिंग का चैनल बनाया जिस पर 100 सब्सक्राइब होते ही मैं स्ट्रीम चालू करने वाला हूँ। सो यूट्यूब पर जाओ और टाइप करो पोगी पाई क्रिकेट, चैनल आता ही सब्सक्राइब भी कर लो।